हेलो एवरीवन, यू आर वाचिंग एपी व्लॉग्स इंडिया। अभी हम लोग राइड कर रहे हैं अपने ब्लैक पैंथर पर। आज संडे वाला दिन है। वेदर आप देखो भाई, बिल्कुल क्लाउडी हो रखा है। और संडे वाले दिन यार देखो, यहाँ के रोड्स भी खाली रहते हैं। अभी तो हम लोग यहाँ लोकल स्ट्रीट में घूम रहे हैं। ओहो, हॉर्न भी मॉडिफाई लगे हुए हैं गाड़ी में। हम लोग बरेली की नॉर्मल स्ट्रीट्स में घूम रहे हैं। तो आज है दिन संडे, और संडे वाले दिन देखो रश काफ़ी कम होता है। थोड़ा सा स्टेबलाइजेशन आपको कम लग रहा होगा वीडियो में, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं भाई, अभी नया नया गोप्रो लिया है, नॉर्मली माउंट किया है। बरेली सिटी नगर निगम। ऐसा करते हैं, अब सीधे चलते हैं हम लोग ओवर ब्रिज पर, क्योंकि वहाँ से आपको व्यू और सीन सारे अच्छे मिल जाएंगे। तो ये है शॉर्टकट। वैसे तो मेन रोड से जा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ से निकालेंगे, थोड़ा जल्दी पहुँचेंगे। कि आप देख रहे हैं ना रॉयल एनफील्ड का जो मीटर है, इसमें हमने जो इसका स्पीडोमीटर है ना, वो बंद करवा रखा है जानबूझकर, ताकि ओवर स्पीडिंग हम लोग ना करें। अगर हम ओवर स्पीडिंग करते हैं और स्पीड चेक करते हैं कि कितने पे जा रही है, तो हम लोग को ये मन करता है कि हम और तेज चलाएं। स्पीड पे हो बाइक, लेकिन इतनी हो ताकि हम कंट्रोल कर लें। थोड़ा सा अब रनअप करते हैं। लेट्स गो। भाई इतना प्यारा पिकअप आता है ना। एक तो 350 सीसी की बाइक होती है, ये है बुलेट 500। इतना बढ़िया स्पीड अप दे रही है। हाँ, लेकिन सेफ्टी मेजरमेंट आपके हाथ में, आप जितने अच्छे से चला लें उतना बढ़िया है। वेदर में राइड करने का एक अपना अलग ही मजा है। आराम से आप चिल करके राइड कर सकते हो। आनंद आश्रम भी आ चुका। आनंद आश्रम फिलहाल अभी 3 बजे के आसपास का टाइम हो रहा है, तो अभी खुला नहीं होगा। देखिए गेट लॉक लगा हुआ है आनंद आश्रम का, वो खुलेगा बाद में। सामने भी जा रही है रॉयल एनफील्ड 350। भाई टोन देखो। स्टिल वी आर राइडिंग इन रामपुर गार्डन। बरेली में बरेली नंबर की गाड़ी क्यों नहीं दिखती हैं? कोई गुजरात की है, कोई उत्तराखंड की है, कोई मुरादाबाद की है, कोई गाजियाबाद की है। अब ये देखो सामने जा रही गुजरात की गाड़ी, और एक जे जा रही है भाई, इसकी तो नंबर प्लेट ही नहीं है। चलो थोड़ा मूव ओवर करते हैं सब गाड़ियों से। कट ये है गाजियाबाद यूपी 16। थ्रॉटल जेने पर भाई साहब जो पावर आती है ना, मजा आ जाता है। बरेली में रह के आपको बरेली यूपी 25 की गाड़ी नहीं मिल सकती, मैं इतना बोल रहा हूँ। मिलेंगी, लेकिन रियली जब आप ऐसे ऑन रोड्स पर चलते हो ना, तो आपको बहुत मुश्किल हो जाता है गाड़ी दिखना। ये देखो अंकल जी अपनी फैमिली के साथ साइकिल से जा रहे हैं। भाई मेट्रो बंद पड़ गया, कार वाला भी नहीं निकाल पा रहा है। स्प्लेंडर से मेट्रो को पुश कर रहा है ताकि भाई ओवर ब्रिज पे क्लाइम कर ले। चलो इस सब चीज़ को स्किप करते हैं और चलते हैं अपनी राइड कंटिन्यू करके। थ्रॉटल और पावर दे रही है ना 500 सीसी की बाइक, भाई इससे तो KTM 390 भी आराम से फेल हो जाएगी। फिलहाल राइड करके काफ़ी मज़ा आया। कंटेंट तो नहीं मिला कोई, लेकिन हाँ वो मिनी मेट्रो वाला जो पुश कर रहा था ऑटो को, भाई वो बड़ा फनी था। तो सबसे पहले बाइक को करते हैं पार्क सीधा मंदिर के सामने, और फाइनली हम लोग आ गए खाटू श्याम। तो भाई दर्शन हो गए श्री खाटू श्याम जी के। श्री श्याम मंदिर का आपने देखा। ये है बरेली के गंगापुर में, जहाँ हम लोग आए थे। टाइम हो रहा है 9:35। ये है प्रसाद जो मंदिर से मिला, और दूसरा ये है हम लोग का प्रसाद को खाते हैं। बाबू हेलो बोलो हेलो। इतनी रात में भी इतना रोड चल रहा है यहाँ पर। क्रॉस करते करते भाई 2 मिनट लग गए। देखो देखो देखो, कोई भी कहीं से भी निकाल देता है, तो किसी भी मिस्टेक हो। क्रॉस मैं DRM, तो ये भी चिल करता है। फिलहाल अभी देखो भी मार्केट वार्केट क्रॉस कर दी। ये था बहुत छोटा सा मोटर व्लॉग। करते हैं व्लॉग को यहीं पर ओवर, और मिलते हैं अनदर राइड में। हाँ, ट्रिप स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग, बहुत लंबी सी। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।